हे गाइस, मैं कुसुम और आज मैं आपसे एक ऐसा काढ़ा शेयर कर रही हूँ। अगर आपके बहुत ज़्यादा खांसी और जाने का नाम ही नहीं ले रही है, पुरानी हो चुकी है, तो कुछ नहीं करना आपको। बस ये 3 दिन ये काढ़ा पी लीजिए और उसके बाद में आपकी सारी खांसी एकदम गायब हो जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने कच्ची हल्दी को घिस लिया, थोड़ी सी अदरक और एक भगोने को गैस पे रखा, 1.5 कप इसमें पानी डाल दिया है। तो ये देखिए, आधा टीस्पून मैंने अदरक को घिसा है और 1 टीस्पून ही मैंने कच्ची हल्दी को घिसा। इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं लेनी है और अच्छे से बॉईल करना है कि आधा कप पानी जल जाए। और थोड़ा सा डाल दिया मैंने इसमें गुड़ टेस्ट के अकॉर्डिंग और बस छान लेते हैं। और फ्रेंड्स, ये नाइट में जब आप सोने जा रहे हो तभी आपको लेना 3 दिन बस।